ना धमका मत, कौन धमकाएगा, अटैक कर देंगे। आराम से चरण में। हाँ चल, हाँ दे, चार तरफ। हाँ हाथ में, यस। हाँ लड़े मत कोई। हाँ कुछ मत फेंके मत, हाथ में दे, हाँ आराम से। हाँ आराम से, चार से पैर धमकाइए मत आइए। थोड़ा झुक के खड़ा मत हो, झुक के ना खड़ा मत हो, झुक। हाँ चार से। आराम से चल। हाँ प्यार से तेरे हाथ में तो गुच्छा मार रहा। चल और धमका मत, कौन धमकाएगा दिखा देंगे। वक्त हाथ पकड़ा जो ऊपर चढ़ रहा। हाँ आराम से। हाँ एक करके दे, आराम से। दे जो मांगा, जो सीना वहां दे। दे ऐसे दे। हाँ जो ऊपर चढ़ रहा है दे आराम से। हाँ दे आराम से, प्यार से झुक, थोड़ा झुक, कमर झुका। हाँ दे। हाँ बोले मतलब आराम से। क्या झुका, तेरे साइड में देख। हाँ दे साइड में, दे ऊपर देख सामने। हाँ दे।